अस्सलाम वालेकुम। मैं एक जिम ट्रेनर हूँ एंड आई बीन ट्रेनिंग फॉर 5 years. रिसेंटली आई बीन एक्सपीरियंस लिटिल लोअर बैक पेन और कारोप्रैक्टर के बारे में मैंने सुना था. इट्स अ वेरी गुड थिंग फॉर योर बॉडी ऑल ओवर टू रिलैक्स योर मसल्स. So I thought, okay, fine, let's give it a shot and see what happens in today's session. I hope I'm in safe hands. यस यू आर। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पहले असेसमेंट कर लेते हैं। आप लेट जाएं, उल्टा लेटेंगे। ऐसे हाँ ऐसे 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 जी। हाथ पीछे कर लेंगे, पीछे की तरफ कर लें हाथ ऐसे. जी। और ग्लासेस आप जो है ना आपकी जो लेग्स हैं वो तो बैलेंस्ड हैं, ठीक है ना। तो अब आप रिलैक्स हो जाएं, ठीक है। इसी पोजीशन में रहेंगे। तो हम क्या करते हैं कि नेक का थोड़ा सा एरिया इसको रिलैक्स करेंगे मसाज करके, ठीक है। और लोअर बैक जहाँ पर आपको पेन है उसको थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे, देन एडजस्टमेंट हम अप्लाई करते हैं, ठीक है। ओके। नेक जो है ना एक तरफ किसी तरफ भी कर लें, उस तरफ करेंगे ज़्यादा All right. रिलैक्स हो जाना है। Okay. पोजीशन में रहेंगे, Okay. मैनिपुलेशन हम अप्लाई करेंगे अभी, ठीक हो गया। उसको आपने डीप ब्रीद इन करेंगी और जब एक्सहेल कर रही होंगी ना तो फिर एट द लास्ट मोमेंट में थ्रस्ट दूँगा, ठीक है। बॉडी को आपने थ्रू आउट ब्रीदिंग रिलैक्स रखना है। हाथ पीछे रखेंगे, हाँ इस तरह। नेक किसी एक साइड पे करेंगे। सांस लीजिए, डीप लीजिए, छोड़ें। सांस लीजिए, छोड़ें। नेक जो है ना लेफ्ट पकड़ लें, लेफ्ट साइड पे, ठीक। सांस लीजिए, छोड़ें। सांस लें, छोड़ें। अच्छा, आप जो है ना थोड़ा सा करवट ले लें इस तरह, इस तरह? इस तरह। Okay. अच्छा, पोजीशन कुछ इस तरह की होगी कि ये हाथ बॉडी उसी तरह से रखेंगे रिलैक्स, ठीक है। सांस लें,
छोड़ें। स्ट्रेट हो जाए आप। ओके, ऐसे? हाँ, फील किया आपने ट्रैकिंग? अब आप जो है ना थोड़ा सा इस तरफ स्लाइड हो गए, अब इस इस तरफ। हाँ, ये पहले एक्सपीरियंस किया था आपने? इस तरह। रिलैक्स रहेंगे और ठीक सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, अब स्ट्रेट हो जाए, मिडिल में आ जाए। नेक्स्ट स्ट्रेट। हाँ, नेक का करेंगे। ओह माय गॉड। हाँ, ये सबसे टफेस्ट होता है, लेकिन बहुत आराम से हो जाता है। ओके। रिलैक्स रहेगा बिल्कुल बॉडी की, नेक खास तौर पर रिलैक्स रखेंगे। ये टाइट रहेगी ना, बिल्कुल बिल्कुल रिलैक्स होती है। सांस लें, हाँ, छोड़ें। एक सेकंड, रिलैक्स रहेगा बिल्कुल। ये टाइट करनी थी आप ना, टाइट नहीं करें। ठीक है, रिलैक्स रखना है बॉडी को, बिल्कुल कंफर्ट जोन में आ जाए। बॉडी। ठीक है, रिलैक्स रहिएगा। सांस लें, छोड़ें, लें, छोड़ें। ठीक है, तो यहाँ से ट्रैकिंग भी अच्छी हो गई। नेक में टेंशन थी, थोड़ा सा राइट साइड की तरफ हम वो रह गया था, वो करते हैं स्टार्ट। रिलैक्स रखिएगा, ठीक है। सांस में छोड़ें। अच्छा, अब क्या करेंगे कि आप जो है ना, आप करवट लेके उठेंगे। ओके। ठीक है, और थोड़ा सा वॉक कर लें। ओके, राइट साइड लेफ्ट साइड। जो आपको बेहतर लगे आप Okay. उस तरफ करवट लेके आराम से उठें Okay. और वॉक करें। ठीक है ना, वॉक इसलिए कराई जाती है ताकि आपकी जो बॉडी के अंदर जो चेंजेस आएंगे ना, रिकैलिब्रेशन की प्रोसेस है वो अच्छी तरह से हो। ओके सर। आराम से उठ के वॉक करें। आप आराम से वॉक कीजिए। अच्छा, हमें एक बेंच चाहिए होगी जिससे उनको बिठा के फिर वो अपर बैक के लिए ना हो जाएगी। चलो ठीक है, आप यहाँ बैठे हैं, ग्लासेस नहीं लीजिए। अभी Glasses रहने दीजिए? हाँ, अभी नहीं लगेंगे। आपने फेस उस तरफ करके बैठना है। ओके। और मैं बैठ सकती हूँ? हाँ, थोड़ा सा पीछे आएंगे, एक्स्ट्रा है। थोड़ा सा नीचे यहाँ गैप है। क्योंकि यहाँ गैप होगा, इधर भी गैप होगा। मैं आके ना आपको पुल करूँगा बैक साइड से। ठीक है, अच्छा, थोड़ी सी एल्बोज आप बंद करेंगे। ओके, ऐसे? ये जो था अपर बैक का क्लिक था। क्लिक नहीं था, क्लिक्स थे।
ठीक है ना, अच्छा एक्सपीरियंस रहा माशाल्लाह से आपका अभी तक। अच्छा एक चीज़ अभी और करेंगे, इसको बस लगा देंगे, ठीक है। अच्छा हाँ ठीक है, अब आप आ जाएंगे नीचे, वैसे ही स्ट्रेट लेटेंगे लेकिन सीधा लेटेंगे, ठीक है। हाँ लेग्स जो है बिल्कुल रिलैक्स रखेंगे, बिल्कुल रिलैक्स रखेंगे, ज़रा सा पुल होगा, इसको भी स्ट्रेट कर दें, इसको बिल्कुल रिलैक्स रखें, इसमें टाइटनेस है ना। इसको रिलैक्स रखिएगा बिल्कुल। बिल्कुल रिलैक्स रखिएगा। अब आ जाए, रिलैक्स हो जाए, वॉक कर लें, एक तो राउंड ले लें छोटे से। हाँ अब ये आपका जो पोस्ट एडजस्टमेंट जो एक्सपीरियंस रहा है ओके। उसको शेयर करते हैं। अच्छा क्या एक्सपीरियंस कर रही हैं बिफोर एंड आफ्टर? एक तो बहुत डोंट नो व्हाई बॉडी बहुत लाइट वेट फील कर रही है, फ्रेश। आई फील एज इफ ब्लड सर्कुलेशन मेरा बढ़ गया है, जिसकी वजह से माइंड काफ़ी फ्रेश फील कर रहा है मेरा, एंड मसल्स बहुत रिलैक्स करते हैं। द मसाजर वाज वेरी नाइस, थैंक यू सो मच। जी तो ये इस तरह से एडजस्टमेंट्स होती हैं यूजुअली, और बॉडी जो है वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करती है, और ब्लड सर्कुलेशन जैसे उन्होंने कहा कि वो अच्छी हो जाती है। उसकी वजह से क्या होता है कि जो आपके बहुत सारे जो इश्यूज़ हैं वो रिजॉल्व होना शुरू हो जाते हैं। जैसे नमनेस है, नमनेस आती ही इस वजह से कि आपकी जो ब्लड के जो फ़्लो है वो सफिशेंट नहीं होता उस पार्ट पे। यूजुअली लोग बोलते हैं कि हमारे पैर सुन हो रहे हैं, तो इसमें ये कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा कारआमद है और बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इसको किसी से भी करवाएं, लेकिन ये एक जैसे इन्होंने करवाया, इनका एक स्पेसिफ़िक इशू था कि लोअर बैक इनको पेन था, अब वो रिलैक्स फील कर रही हैं। तो आप जितने भी देखने वाले हैं उनसे यही एक रिक्वेस्ट है कि ये करवा लिया करें वंस इन अ वाइल, ठीक है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।